सुना है कोई ऐसी दीवार नहीं बनी जो इश्क के कदम रोक ले, मगर मैं वो दीवार बनाऊंगा जो मेरा जाता हुआ सनम रोक ले। बाहें फैलाए कर मेरा इंतजार, ये जो पहरे लगाए हैं सब खोल दे। तो मुश्किलें खड़ी करने से पहले ऐ मेरे दीवाने एक बार फिर सोच ले। दिल लौटा दो मेरा, चले जाना